मनी प्लांट एक ऐसा पौधा जो नॉर्थ इंडिया के लगभग सभी घरों, ऑफिसों और कमरों में देखने को मिलता है। क्या मनी प्लांट सच में लकी होता है? तो आंसर है हाँ। यह साइंस के दृष्टिकोण से हवा से जहरीली गैसों जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, बेंजीन और जाइलिन को सोखता है और ऑक्सीजन छोड़ता है। यह एंटी रेडिएटर होता है, यानी कंप्यूटर, फ़ोन और लैपटॉप से निकलने वाले हानिकारक किरणों से अवशोषित करता है। तो यदि आपके घर में मनी प्लांट है तो ठीक है, और नहीं है तो जल्दी जाकर लाएं और लगाएं।